नमस्कार आप सभी मित्रों को। सफ़रनामा बढ़ते कदम के इस सफ़र में अभी हम सिसु अटल टनल रोहतांग में हैं और यहाँ का ये अद्भुत दृश्य आप देख सकते हैं। हमारे पीछे चंद्र नदी बह रही है और ये आगे चल के भग्गा नदी से इनका संगम होता है, जो आगे चल के चेनाब नदी के नाम से जानी जाती है। और यहाँ पे बहुत अच्छा नज़ारा, यहाँ का मनोरम दृश्य आप लोग देख सकते हैं मित्रों।